हेलो भाई साहब, हमारे उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले में भुवनीपुर पे अंश भैया के फिंगर मोमोज के फिंगर मोमोज पूछने के लिए यहाँ पर हमने अंश भैया का बहुत नाम सुना है। उनके स्टीम वाले फिंगर मोमोज और फ्राई मोमोज और उनका रोल के बारे में उनके बहुत सुना है हमने। आज अंश भैया पूछते हैं ये कैसे आप फिंगर मोमोज ये बनाते हैं। आइए पूछते हैं। आप ये बताइए, ये आपके फिंगर मोमोज की प्लेट क्या रुपये है? 20 रुपए की भैया। क्या निकलते हैं इसमें पीसें? इसमें पीस 8 पीस रहते हैं, बॉयल हो चाहे स्टीम हो। और इसके साथ कुछ क्या क्या मिलता मेयोनीज है, प्याज है और अंडा डाल के बढ़िया है। हाँ, तो देखिए अंश भैया के यहाँ पर मेयोनीज के साथ और बढ़िया चटनी और प्याज के साथ देते हैं यहाँ पर। और फिंगर की इनकी प्लेट आपसे हम पूछ सकते हैं। ये अभी हमने पूछा मोमोज के बारे में, 20 रुपए प्लेट है। और फिंगर की प्लेट आज का अंश भैया थे। 20 रुपए की है, सस्ता है पर अच्छा है।